अपराजिता का फूल हिंदू धर्म में शिव और विष्णु भगवान दोनों की पूजा में प्रयोग किया जाता है। यह फूल मां दुर्गा को भी अर्पण किया जाता है। एक कथा के अनुसार यह पौधा केवल स्वर्ग में ही पाया जाता था। इसे धरती पर लाने वाले गुरु शुक्राचार्य जी थे। वास्तुशास्त्र में भी पौधे का खास महत्व है। आइए जानें अपराजिता को घर पर लगाने से हमें कौन से लाभ प्राप्त होते हैं। नंबर 1, नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है। नंबर 2, यह पौधा धन आकर्षित करता है, अर्थात आपके घर में धन की वृद्धि होती है।